पूछिए तो हाँ, ऐसे ही नहीं रहा तो ले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज फिर हम लेकर आए हैं आपके लिए एक प्यारा सा व्लॉग। यहाँ पर आप देख सकते हैं बनारस में आई हुई है फ्लड, और जो नमो नमा घाट था उसका हाल आप देख सकते हैं। वाटर लेवल बहुत ही ज़्यादा ऊपर आ गया है और घाट के ऊपर पूरा पानी आ गया है, आप देख सकते हैं। आइए चलिए चलते हैं और देखते हैं आगे कि कहाँ कहाँ पर पानी आया है और कैसा है बनारस का हाल। दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे वफाओं की हमसे सबक तो नहीं है वफाओं की हमसे सबक तो नहीं है। तुम्हें दिल लगी भूल जानी
जमाने को अपना बनाकर को देखा, हमें दिल लगी